अभी दोस्तों देखो जादू होने वाला है यहाँ पर। वू। दोस्तों इसका दूसरा जादू देखो, आप ये पिन आप ऐसे निकाल सकते हो, ये टाइप सी वाला है। अभी मुझे ये माइक्रो एसबी वाला चाहिए, सिर्फ आपको ऐसे करने का है। और ये हो गया फिट, ये मैग्नेट वाला है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही जबरदस्त प्रोडक्ट लाया हूँ, ये यूएसबी केबल। अब आपको लग रहा भाई ये क्या बात हो गई, यूएसबी केबल है लेकिन इसमें क्या है नया? नई बहुत सारी चीजें इसमें। ये है यूएसबी केबल विथ आरजीबी लाइट। जी हाँ, इसके अंदर पूरी लाइट जलती है और आगे का ये मैग्नेटिक है। कौन सा भी पोर्ट इसमें आप लगा सकते हो, टाइप सी, एप्पल वाला या फिर माइक्रो यूएसबी केबल, कौन सा भी लग जाता है इसमें। बहुत प्यारी चीज है और बहुत सस्ती है। इसके बाद भाई ये सिर्फ 226 रुपए का है, तो ये सारे काम एक साथ में ही आपका कर देता है। बहुत प्यारी चीज है। सबसे पहले इसके आप अनबॉक्सिंग देखो और इसके बाद मैं आपको इसके बारे में और बताता हूँ। यो, वो ये है मैग्नेट। अभी चलो चार्जिंग चेक कर लेते हैं। वो चार्ज भी हो रहा है। दोस्तों अब क्वालिटी की इसकी बात करें तो ये तो भाई बहुत अच्छी है। देखो इतना बड़ा ये यूएसबी ये वाला है जो चार्जर में हमारे लग जाएगा ऐसा। और ये है पिन, ये सब मेटल के दिए हैं, तो ये भी अच्छी बहुत बढ़िया बात है। अब ये देखो ये ऐसे निकल जाता है। अब ये आगे निकल गया। अब इसके और मैं दिखाता हूँ। देखो ये है, ये बॉक्स के साथ आता है। ये कौन सा है? ये टाइप सी नहीं, ये है टाइप सी और वो एप्पल वाला का है शायद। ये है टाइप सी, ये है माइक्रो यूएसबी। ये देखो मैग्नेट से चिपक जाता है और ये अपना आईफोन का पोर्ट हो गया। ये इसे निकल जाते हैं सब। देखो कितना स्ट्रॉन्ग मैग्नेट है इसका, बहुत ही ज़बरदस्त यार। देखो अभी इधर से ही, ओहो, और बहुत स्ट्रांगली लग जाता है। कोई बात नहीं, ये देखो चिपक गया। ये माइक्रो यूएसबी। ओके, तो ये 3 पोर्ट आते हैं इसमें। अब बिल्ड क्वालिटी वगैरह की बात करें, मैग्नेट की जो स्ट्रांगनेस भाई साहब बहुत ही ज़बरदस्त है। देखो ओके, मैग्नेट की बात हो गई, तब मैं इसके बारे में बात करता हूँ। वो ये पोर्ट तो भाई बहुत ज़बरदस्त है, पूरी मेटल की बिल्ड है और ये वायरिंग की क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। अब इसके अंदर ये वायर है और आरजीबी लाइट्स भी देखने को मिल जाती हैं। अब रात में मैंने शूट किया था इसके बारे में, मतलब अब देखो रात में मैंने इसे शूट किया था। वो वीडियो तो आपने देखा ही होगा ऑलरेडी। बाकी अभी दिन में कैसा दिखता है वो मैं पावर बैंक में लगाता हूँ इसको। 1 मिनट। ओके, तो पावर बैंक का थोड़ा सा बटन ढीला है। अभी ऐसा कुछ दिख रहा है ना। अभी अंधेरा कर देता हूँ मैं। ओके, ऐसा कुछ दिखता है, पास से चलती है, लेकिन रात में भाई साहब बहुत बढ़िया दिखता है। तो डेफिनेटली यार दोस्तों, अगर 100-200 रुपए में आप लेने का सोच रहे हैं तो थोड़ा सा 226 रुपये इसकी प्राइसिंग है। अभी मैंने मीशो से मंगाया था, मीशो के ऊपर, बाकी ऑल प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगा। तो बहुत बढ़िया चीज़ है, डेफिनेटली क्वालिटी वगैरह बहुत अच्छी मिल जाती है और सभी पोर्ट्स का काम एक में ही हो जाता है, तो ये सबसे मेन बात है। डेफिनेटली आप इसे ले सकते हो। बाकी कैसा लगा आपको ये वीडियो? ऐसे इंटरेस्टिंग बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं गैजेट्स के ऊपर, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल को भी करो ऑल नोटिफिकेशन पे सिलेक्ट। तो मिलता हूँ ऐसे इंटरेस्टिंग के साथ, तब तक के लिए पीस आउट।